अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। ये आज वीडियो थोड़ी लेट स्टार्ट की है और कबूतर मैंने ऑलरेडी बाहर निकाल दिए। आप देख सकते हैं मौसम काफ़ी अच्छा है, बारिश हो रही है हल्की हल्की। मैं कबूतरों को बाहर निकालूंगा, अगर उड़ गए तो ठीक है, नहीं तो मैंने बारिश में नहाने दूंगा। ये देखें, ये सारे बैठे हुए हैं। हल्की हल्की बारिश हो रही है, लेकिन मैंने इन्हें निकाल दिया। इससे बारिश से इनके पर भी साफ़ हो जाएंगे और काफ़ी टाइम से ये इन्हें मैंने नहाने भी नहीं दिया, तो इससे इसलिए इनके बारिश का पानी इनके लिए अच्छा रहेगा। देखें, अब ये उड़ रहे हैं। चले मैं छत पे जाके आपको बाकी वीडियो दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, ये देखें, मैं अब छत पे आ गया हूँ और ये आप कबूतरों को देखें। ये मौसम काफ़ी अच्छा है, तो वो भी इंजॉय कर रहे हैं, हम भी इंजॉय कर रहे हैं। मौसम काफ़ी अच्छा हो रहा है। सुबह काफ़ी तेज़ बारिश थी, लेकिन अब हल्की हल्की बारिश हो रही है। चलें फ्रेंड्स, ये जब उतर आए तो फिर मैं आपको बाकी वीडियो दिखाऊंगा। अभी बारिश हो रही है, मैं भी थोड़ा साइड पे हो जाता हूँ और ये भी उड़ें। फिर बारिश में जब उतर जाएं तो फिर मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखें फ्रेंड्स, ये स्टिल उड़ रहे हैं, लेकिन बारिश काफ़ी तेज़ हो गई है। अब ये उतर आए तो इन्हें मैं जल्दी जल्दी बंद कर दूँगा, क्योंकि बारिश काफ़ी तेज़ हो रही है। ये बारिश में उतर नहीं रहे, लगता है बारिश इन्हें काफ़ी अच्छी लगती है।
अभी ये उतर आए हैं, 2-3 तो नीचे रूम में चले गए हैं और ये उतर आए हैं अभी सारे। अब मैं जाके ना बंद करता हूँ, और ये तो अभी बारिश में शायद नहाए, लेकिन चले मैं रूम खोल देता हूँ ताकि जब अंदर जाना हो तो फिर ये दोबारा ख़ुद चले जाएं।